सामने आईडी लेके नहीं। अरे हम इधर आओ सर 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 तुम मेरे बगल में खड़े रहना। नहीं मिलेगा, पता चलेगा इधर उधर। इसमें से कोई थोड़ा हाथ में दिखा सकते हैं क्या ब्रांड जो ब्रांड है इसमें? तो सर हम लोग का काम हो जाएगा। थोड़ा घुमा दीजिएगा सर, वो स्कैप दिख नहीं रहा है। इधर इधर इधर